अब इसमें कोई भी वाइब्रेशन नहीं होगी, 100% गारंटी के साथ हम ये वीडियो बना रहे हैं। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे कि आप जब भी स्कूटी चलाते हैं उसमें वाइजर में वाइब्रेशन काफ़ी हो रही है, तो इसको रिमूव कैसे करना है। कहीं भी आपको रिपेयर शॉप में जाने की जरूरत नहीं है, घर में ही आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। कोई भी मेजर इशू नहीं है। जैसे कि हम इसको चलाते हैं स्कूटी को, यहाँ से वाइजर में आवाज़ आती है, जैसे कि इसको हम यूज़ करते हैं। ये देखिए सारी काफ़ी आवाज़ आ रही है इसमें, पर ज़्यादातर आवाज़ इसमें से वाइजर से आती है। बट इसमें क्या होता है कि थोड़ा सा इसमें थोड़ी सी मैं आपको इसका ओपन दिखाते हैं। पहले इसको हम वाइजर को ओपन करना है, कहाँ से बोल्ट ओपन करने में आपको इसको पूरा दिखाऊंगा, कौन कौन से बोल्ट ओपन करेंगे। तो वीडियो पूरी देखिए, रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी देखनी होगी आपको, फिर 100% आपकी जो प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगी। गाइस मैं आपको पहले बता दूँ कौन कौन से बोल्ट्स ओपन करने हैं, क्या कहाँ से ओपन करने हैं। तो आपके पास कोई भी एक्टिवा हो, सब में सेम ये यहाँ पे जो लोकेशन पे आते हैं। एक ये रहा यहाँ पे, और इधर आ गया, एक इधर आ गया, और एक नीचे आ गया। तो देन आपने एक और बोल्ट होगा यहाँ पे नीचे होगा, तो ये आ गया नीचे यहाँ पे, ये ओपन करना है। उसके बाद मैं आपको ये वाइजर है वो ओपन करके दिखाता हूँ। गाइस हमने इसका जो है वाइजर ओपन कर लिया है। आपने ऊपर से पहले ये इसका मिरर है वो निकाल देना है। मैंने मिरर निकाल दिया इसका। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो इसमें बीच में यहाँ पे इसमें कंपन होती है, इसमें थोड़ा सा गैप होता है। तो मैंने इसके नट्स वगैरह मैं टाइट करके देख ली थी, बट उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे इसकी जो वाइब्रेशन थी इसमें थोड़ा सा गैप था। इन सब में गैप था, जिस वजह से यहाँ पे ये वाइब्रेशन होती थी ऐसे से। ठीक है, इसको हम रिमूव करेंगे। तो यहाँ पे देखते भी हम क्या चीज़ लगाते हैं। इनमें हम कोई ना कोई चीज़ लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे यही जो चीज़ है यहाँ पे गैप है, इस वजह से यहाँ पे वाइब्रेशन होता है। तो इसको हम अभी रिमूव करने के देखते हैं अभी क्या लगाते हैं। ये मैं आपको दिखाऊं मैंने क्या किया कि एक कॉटन का क्लॉथ ले लिया, उसको मैंने यहाँ पे काट लेना है। तो ऐसे इसमें मैंने काट लिया। इसको यहाँ पे मैं पूरा यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कैसे लगाऊंगा। तो मैंने पूरा इसको यहाँ से ऐसे लगा के चिपका के, कोई भी दिखेगा नहीं यहाँ पे, पूरा चिपका के, क्योंकि यहाँ पे ये आपस में वाइब्रेशन ना हो, इसमें सारा ऐसे चिपका के हम इसको हम फिट कर देंगे। क्योंकि यहाँ पे ये वाइब्रेशन होता था आमने सामने से, प्लास्टिक टकराता था, जिस वजह से यहाँ पे जिसका जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी आ रही थी। तो मैं इसको क्या करता हूँ, मेरे पास एक यहाँ पे फेवी बॉन्ड है, उसको मैं चिपका कर यहाँ पे थोड़ा सा कॉटन क्लॉथ को यहाँ पे थोड़ा सा लगा के उसको वाइब्रेशन को हटा दूँगा। तो अभी हम देखते हैं कि कैसे लगाते हैं। अभी हम इसमें पहले, क्योंकि कॉटन का क्लॉथ है वो आप आसपास से यहाँ पे निकल ना जाए, थोड़ा सा मैं इसमें फेवी बॉन्ड लगाऊँगा यहाँ पे, सिर्फ ओनली यहाँ पे जहाँ पे हमने इसको जो रखना है वहाँ पे जो थोड़ा सा मैं इसको लगा दूँगा, क्योंकि यहाँ पे ये वाइब्रेशन ना हो। क्योंकि ये जो क्लॉथ है वो हम टाइट करेंगे लगाएंगे, तो ये जो क्लॉथ है वो साइड पे ना हो जाए। वैसे थोड़ा सा हम इसमें फेवी बॉन्ड लगाएंगे, क्योंकि ये हम निकाल भी सकते हैं इसको, फेवी को नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि ये हम जो कॉटन क्लॉथ हो गया या फिर सोफ़ा वगैरह लगाने में ये जो फेवी बॉन्ड यूज़ होती है, और हमारी स्कूटी भी ख़राब नहीं होगी इस वजह से। तो हम इस क्लॉथ को यहाँ पे लगाते हैं। तो गाइस अभी मैंने इसको यहाँ पे जो है ग्लू वगैरह है यहाँ पे ये लगा दिए। तो मैं इसमें कॉटन क्लॉथ है इसमें ऐसे इंस्टॉल करूँगा। तो पहले हमने यहाँ पे ऐसा लगा देना है। तो ये देखिए मैं इसमें ऐसे इंस्टॉल कर रहा हूँ, लगा के आपने हल्का हल्का इसमें ऐसे लगा देना है। ये देखिए जैसे ही मैं लगा रहा हूँ आपने वैसे ही लगाना है। इधर ऐसे ही आपने इसमें इंस्टॉल कर देना है इसमें, क्योंकि यहाँ पे ये वाइब्रेशन ना हो, प्लास्टिक आपस में ना टकराए, इसी वजह से हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। फिटिंग करने से पहले कुछ बातों का आपने ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पे जब जिस जगह पे आपके लॉक के यहाँ पे लगेंगे, जैसे कि यहाँ पे ये लॉक लग रहा है यहाँ पे, इसमें आपके यहाँ से थोड़ा सा कॉटन का क्लॉथ है वो काट देना है। ठीक है, कई जगह से यहाँ पे ये देखो जहाँ पे लॉक है थोड़ी सी कॉटन का क्लॉथ वहाँ पे ना लगे, वहाँ से थोड़ा सा आपने आगे से काट देना है। तो देन अभी यहाँ पे भी मैंने इसको काट दिया है। तो यहाँ पे ये लॉक है, अंदर का लॉक है वो यहाँ पे, इसमें ये देखो मैं दिखाता हूँ आपको, ये लॉक है अंदर का फंसेगा, इसमें लगता है लॉक। यहाँ पे आपने निकाल देना, कॉटन का क्लॉथ था बीच में आ गया, तो फिर मैं ये फिटिंग सही नहीं हो पाएगी। ठीक है, ये बात का आप ध्यान रखना। अभी हम इसको फिट करते हैं। अब देखो गाइस पूरी प्रॉपर फिटिंग हो चुकी है, कोई भी खड़का वगैरह नहीं कर। देखो ये देखो, कोई खड़का वगैरह आ रहा है आपको, वाइब्रेशन का खड़का आ रहा है,
क्योंकि चलते वक्त अभी कोई भी खड़का वगैरह नहीं आएगा। पहले इसमें क्या था हमने पूरा बोल्ट वगैरह भी कस दिए थे, तो उसमें क्या था इसमें बीच में थोड़ा सा गैप था, गैप होने की वजह से यहाँ पे ये ऐसे वाइब्रेशन काफ़ी होती थी। अब इसमें कोई भी वाइब्रेशन नहीं होगी, 100% गारंटी के साथ हम ये वीडियो बना रहे हैं पूरी प्रॉपर फिटिंग के साथ। जब यहाँ पे आप ये अपने आप यार फिटिंग प्रॉपर हमने इसमें कर दी है, देखिए वही क्लॉथ वगैरह यूज़ किया हमने, और पूरे नट बोल्ट वगैरह यहाँ पे जो भी हमने लगाने थे प्रॉपर फिटिंग आई है। देखिए ये आप चेक कर सकते हैं। तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिए कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी या नहीं लगी।